जी अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स। जिस तरह कि आप सब ने क्वेश्चन जो है वो थंबनेल में पढ़ लिया होगा। क्वेश्चन हमारे पास है कि एक इलेक्ट्रिक हीटर है, उसकी जो रेटेड पावर है वो 1200 वॉट है। रेटेड पावर इसकी है 1200 वॉट और जो रेटेड वोल्टेज है वो 240 वोल्ट है। लेकिन हमने डिलिबरेटली या मिस्टेकनली इस हीटर को अगर कनेक्ट करने 120 वोल्ट के साथ, तो यही 1200 वॉट का जो हीटर है ये अब कितनी पावर डिसिपेट करेगा। अब नॉर्मली स्टूडेंट्स को कंफ्यूजन ये होती है कि वो ये समझते हैं कि इन दोनों में से हम कौन सी वोल्टेज की वैल्यू पुट करें। तो बेसिकली हमारे पास रिलेशन है पावर डिसिपेशन का, किस चीज़ के बराबर है, V²/R के। इसमें हमें ये बात समझनी होगी कि ये V कौन सा है, ये अप्लाइड है, जो आप वोल्टेज दे रहे हो। और चूंकि हमें बताया गया है कि क्वेश्चन में हमें पता है, गिवन है कि जो अप्लाइड वोल्टेज है वो क्या है, हाफ है किस चीज का, रेटेड वोल्टेज का। अब हमारे पास रिलेशन ये होगा कि हम पावर डिसिपेशन का फॉर्मूला लिखेंगे V² अप्लाइड, इसकी जगह हम लिख रहे हैं V² रेटेड ओवर 2 का स्क्वायर आएगा, साथ में R आएगा। हमें क्वेश्चन में बताया गया कि आप एज्यूम कर लें कि रेजिस्टेंस कांस्टेंट रहे। सो पावर डिसिपेशन अब रिड्यूस हो जाएगी, कितनी पावर डिसिपेशन रिड्यूस हो जाएगी 4 टाइम्स। यानी आप ये कह सकते हो कि पावर डिसिपेशन इज इक्वल टू P रेटेड पावर ओवर 4। तो रेटेड पावर कितनी है 1200 को जब आप 4 से डिवाइड करते हो तो पावर डिसिपेशन आ जाएगी 300 वॉट। यानी हमें ये बात समझ आ गई है कि जब भी हम रेटेड वोल्टेज के मुकाबले में अप्लाइड वोल्टेज हाफ करते हैं तो पावर डिसिपेशन जो है वो 4 टाइम्स रिड्यूस होती है। जी स्टूडेंट्स, सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़।